दोस्तों अगर आप लोगों के पास में इस तरह का कोई सा नेक बैंड है, ये वाला नेक बैंड है आप लोगों के पास में, ऐसा नेक बैंड हो, चाहे आप लोगों के पास में इस तरह का कोई नेक बैंड हो, कोई सा भी नेक बैंड अगर आप लोगों के पास में पड़ा है जिसमें अगर प्रॉब्लम ये आ रहा है कि किसी एक स्पीकर में आवाज़ नहीं आता या फिर दोनों ही स्पीकर में आवाज़ नहीं आता, ऐसा समस्या ज़्यादा देखने को मिलता है कि किसी एक में या फिर दोनों में ही आवाज़ नहीं आता है। फिलहाल मेरे पास में ये वाला नेक बैंड है हमारे पास में, और इसमें किसी एक में आवाज़ नहीं आ रहा है, तो जिसमें आवाज़ नहीं आ रहा है उसको हम सही करने वाले हैं। आप लोग के पास में ऐसा हो या फिर किसी दूसरे तरह का कैसा भी नेक बैंड आपके पास में पड़ा है जिसका आवाज़ एक तरफ नहीं आ रहा है और एक तरफ आवाज़ आ रहा है, तो उसको किस तरह से सही करना है वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं और उसको सही भी करने वाले हैं। तो अगर आप लोग का भी कोई ऐसा नेक बैंड है जो कि ख़राब हो गया है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो आप लोग थोड़ा सा भी स्किप मत करिएगा, इस वीडियो को देखने के बाद में आप लोग खुद से ही सही कर पाओगे किस तरह से आप लोग अपना नेक बैंड सही करना है, स्पीकर जो ख़राब है स्पीकर आप लोग कैसे सही करना है वो खुद से आप लोग सही कर पाओगे। तो इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा, वीडियो आप लोगों को थोड़ा सा भी स्किप नहीं करना है। दोस्तों अभी तक अगर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को इसलिए सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहाँ पे मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी वीडियो बनाता रहता हूँ जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा कामयाबी साबित होती है, आप लोगों की बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होती है। उसे देख करके आप लोग खुद से अपना ब्लूटूथ स्पीकर वगैरह नेक बैंड कुछ भी सही कर सकते हैं देख करके, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। अब देखिए कैसे इसको चेक करने के लिए सबसे पहला प्रोसेस यही है कि हम यहाँ से देखेंगे, प्लेट के पास से देखेंगे कि प्लेट के पास से हमारा वायर तो नहीं छूट गया। पहले वायर चेक करेंगे, ऐसे चेक करेंगे, बाद में हम देखेंगे इसको, क्योंकि इसको खोलना थोड़ा डिफिकल्ट होता है तो इसको हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ से खोल करके, खोलना बिल्कुल आसान है, जैसे मैं बता रहा हूँ उस तरह से आप इसको भी ओपन कर लीजिएगा। खोलने के लिए यहाँ से किसी भी ओपनर की मदद से आप लोग इसको ऊपर उठाएंगे और ये खुल जाएगा, बाहर निकल जाएगा। तो इस तरह से बाहर आ गया, ठीक है। बाहर आने के बाद में आप लोग सिर्फ एक में प्रॉब्लम है लेकिन फिर भी हम दोनों ही वायर को चेक करेंगे। तो पहले हम ये वाला वायर देख रहे हैं, तो ये वाला वायर हमें क्या है कि यहाँ पे वायर जॉइंट है। कभी कभी ऐसा होता है कि दोनों वायर तो जॉइंट रहता है लेकिन यहाँ पे दोनों आपस में कनेक्ट रहते हैं, तो हम देख लेंगे कि आपस में कोई कनेक्ट नहीं है। और ये वाला वायर भी देख लिए कि यहाँ पे भी दोनों वायर लगा हुआ है, कोई वायर आपस में कनेक्ट भी नहीं है और दोनों वायर भी बिल्कुल सही सलामत लगा है। साथ में बैटरी भी आप लोग देख लीजिए, सब कुछ साथ में चेक करते चलेंगे। तो यहाँ से बिल्कुल सही है, यहाँ से कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक चीज़ पे और ध्यान देंगे दोस्त आप लोग, यहीं पे ऐसा देखिए ये बैटरी तो ये सही है बिल्कुल, यहाँ पे बैटरी जो सही है देखने से मालूम हो रहा है कि ये सही है, लेकिन ख़राब है वो कैसे पता चलेगा आप लोगों को। तो जब आप बैटरी देखेंगे ना तो आप लोग का जो बैटरी होगा वो इस तरह से ना फुला हुआ होगा। देख रहे हैं आप लोग ये कैसे फुला हुआ बैटरी है, देखने से मालूम होता होगा आप लोगों को। इसमें और इसमें आप लोगों को अंतर तो साफ साफ पता चल जाता होगा, क्योंकि ये क्या हो गया, ये फुला हुआ बैटरी है, ठीक है, ये फुला हुआ बैटरी है, ये फुला हुआ बैटरी है, लेकिन ये बैटरी थोड़ा सा भी फुला हुआ नहीं है। ये बैटरी बिल्कुल सही है, सॉलिड दिखाई पड़ रहा है, देखने से ही मालूम हो रहा है, तो ये बैटरी बिल्कुल सही है, ठीक है। तो इस तरह से बैटरी भी आप लोग चेक कर लेंगे। एक बार प्लेट खोले हैं तो प्लेट खोलने के साथ साथ में सब कुछ यहाँ से जो चीज़ भी समस्याएं आ सकती हैं सबको साथ में चेक करते हुए चलेंगे। तो यहाँ से बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो इसको हम ऐसे ही वापस से पैक कर देते हैं जैसे हमने खोला था। तो इसी तरह जिस तरह से हमने निकाला था उसको यहीं पे वैसे रख करके और इसको वापस से पैक कर देते हैं। जहाँ पे लगा था वायर वायर वहीं पे लगा करके वापस से और पैक कर देंगे। आराम से पैक हो जाता है, कोई दिक्कत भी नहीं है इसमें। जैसे निकाला था वैसे ही हम इसको पैक कर दिए, क्योंकि यहाँ पे हमें कुछ करना ही नहीं है, तो इसको हमने ऐसे ही पैक कर दिया, ठीक है। यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। अब हमें जो भी प्रॉब्लम रह गया है, या तो इस वायर में प्रॉब्लम होगा, या तो इस स्पीकर में प्रॉब्लम होगा, या तो यहाँ से वायर टूट गया होगा, यही समस्या हो सकता है कुछ भी। सबसे पहले हम इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के लिए बहुत आसान तरीका है खोलने के लिए किसी भी चीज़ से, तो किसी चीज़ की मदद से ना इस पर हल्का हल्का चोट करना है। मैं तो आप लोग जूम करके दिखाता हूँ, थोड़ा देखिए। इस पर क्या करना है, थोड़ा हल्का हल्का चोट करना, ज़्यादा मारने की जरूरत नहीं है, आराम से ऐसे बस निकल जाता है। थोड़ा सा चोट करेंगे ना तो ये बाहर निकल जाता है, ये बाहर निकल जाएगा, इस तरह से ये बाहर निकल जाएगा। कोई सा भी नेक बैंड हो आपको खोलना है तो आप इसी तरह से हल्का हल्का मार करके इसको ऐसे मारेंगे ना तो खुल जाता है। किसी किसी में तो ऐसे खींचेंगे ना इसको तो ही निकल जाता है, लेकिन ये ज़्यादा हैवी है तो ये नहीं निकलेगा खींचने से, तो इसलिए थोड़ा सा इस पर मारेंगे हल्का हल्का तो ये बाहर निकल जाता है। तो ये निकल आया बाहर। अब यहाँ पे आप लोगों को प्रॉब्लम देखने को मिल रहा होगा, क्या प्रॉब्लम है देख के समझ में आ गया होगा आप लोगों के कि यहाँ पे क्या समस्या हो गया कि वायर जो है वो वायर स्पीकर से टूट चुका है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वायर टूटने की वजह से ही आवाज़ नहीं आता, वायर कभी कभी वायर लगा भी होता है फिर भी आवाज़ नहीं आता है, तो वो स्पीकर का प्रॉब्लम होता है। अभी क्या हो गया कि यहाँ पे तो वायर तो टूट ही गया है, तो पहले हम यहाँ पे वायर जॉइंट करेंगे, वायर जॉइंट करके फिर चला करके देखेंगे कि आवाज़ आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो हम यहाँ पे वायर इसको फटाफट से जॉइंट कर लेते हैं वायर को, ठीक है। ध्यान देंगे कि यहाँ पे दो वायर आपस में कनेक्ट तो नहीं है, तो यहाँ पे एक बार देख लेंगे कि यहाँ पे दोनों वायर आपस में कनेक्ट भी नहीं होनी चाहिए, तो कोई कनेक्ट भी नहीं है और हमने वायर भी यहाँ पे सही सलामत जॉइंट कर लिया। अब हम इसको ऑन करेंगे, ऑन करके सुन लेंगे ब्लूटूथ स्पीकर, इसको ऑन करेंगे प्लेट को और सुन लेंगे कि आवाज़ इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर आवाज़ आने लगा तो बस ये प्रॉब्लम यही था कि वायर यहाँ से टूट गया था, फिर भी आवाज़ नहीं आता है तो समझ लीजिए कि स्पीकर ख़राब हो गया है। तो हम इसको सुन लेते हैं, सुन करके फिर आप लोगों को बताते हैं। देखिए
ऑन करके कहीं शायद आप लोग के पास में आवाज़ जाए। मैं ऑन कर रहा हूँ, आवाज़ पता नहीं गया होगा कि नहीं गया होगा, लेकिन ये ऑन हो गया है, ठीक है। और इसमें आवाज़ भी आ रही है, ठीक है। मैं एक बार कनेक्ट करता हूँ, मोबाइल में कनेक्ट करके आप लोगों को सुनाने की कोशिश करता हूँ। तो मैं आप लोग थोड़ा आवाज़ सुनाने की कोशिश करता हूँ, शायद आप लोग को आवाज़ सुनाई दे। इसमें आवाज़ आ रहा है और इसमें भी आवाज़ आ रहा है, तो दोनों ही स्पीकर काम कर रहे हैं। इस तरह से अगर आप लोगों का कोई सा स्पीकर है जो कि ख़राब हो गया है, कोई नेक बैंड का स्पीकर है जो कि ख़राब हो गया है, तो आप लोग इस तरह से उसको सही कर सकते हो दोस्त। तो इस तरह से आप लोग सही कर लोगे। पहले आप लोग को प्लेट पे चेक करना है, फिर आप लोग को यहाँ से चेक करना है, ईयरबड्स के पास से चेक करना है कि ख़राब कहाँ से है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग सही कर लोगे। सब कुछ बता दिया मैंने कैसे इसको सही करना है। फिर भी अगर आप लोग के मन में कोई सा भी डाउट रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में आइए, कमेंट कीजिए, वहाँ पे आपका हर कमेंट का रिप्लाई किया जाता है। तो कमेंट कर लीजिए वहाँ पे आकर के। सर दोस्त वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं आप लोग के लिए बहुत ही अच्छी वीडियो लेकर के आता रहता हूँ जो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होती है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक धन्यवाद।